ये औरत काम करते समय नीचे गिर जाती है और उसकी बेटी वहीं पर बैठकर मोबाइल चला रही होती है, लेकिन इसका अपनी माँ की तरफ बिल्कुल भी नहीं होता है। और जब इसके पापा जॉब पर से आते हैं तो लड़की जल्दी से उठकर अपने पापा के पास चली जाती है, जिसे देख उसकी माँ को बहुत हैरानी होती है। फिर जब आदमी लीची खाने के लिए रख कर जाता है तो लड़की अपनी माँ को एक भी लीची छूने नहीं देती है और माँ को खाने के लिए पूछे बिना अपने पापा को जाकर खिलाती है। फिर एक दिन वो दोनों देखते हैं कि लड़की की दादी उस छोटी सी बच्ची को अपनी माँ के खिलाफ भड़का रही होती है, जिससे औरत अपनी सासू को कुछ बोलती है तो उसका पति उसे बोलने से रोक देता है। तब ये औरत बुढ़िया का बोरिया बिस्तर उठाकर ले आती है, जिसके बाद ये आदमी अपनी माँ को घर से जाने के लिए कहता है, क्योंकि जब ये औरत अपनी बेटी को खाने के लिए स्वादिष्ट खाना लाकर देती है तो बुढ़िया उसे कचरे में डाल देती थी और उस छोटी बच्ची को हमेशा माँ के खिलाफ भड़काती रहती थी।